हेलो दोस्तों, बिल्कुल चैनल में स्वागत है। तो आज देख सकते हैं कि मिशन का होम थिएटर आ रहा है। तो इसका प्रॉब्लम है कि ये डिस्प्ले आ रहा है, देख सकते हैं ऊपर है, लेकिन ये बज नहीं रहा है। ठीक है, देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या फॉल्ट है। तो पीछे खोल के चलिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ठीक है, ऐसे वीडियो देखने के लिए। तो देख सकते हैं इसमें ट्रांसफॉर्मर 2 एम्पीयर का लगा हुआ है, देख सकते हैं। दो लगा हुआ है, एक डिस्प्ले के लिए, एक मदरबोर्ड के लिए। ठीक है, तो हमने ये वोल्टेज चेक किया है। ठीक है, जो यहाँ पे आता है ये एसी वोल्टेज है। तो ये इनपुट आ रहा है, आउटपुट नहीं छोड़ा है। ठीक है, तो हमने मीटर से चेक किया है। ठीक है, तो मीटर में एसी रेंज में चेक करेंगे। देख सकते हैं इसका मदरबोर्ड, देख सकते हैं ये कैसा है। 3 आइस लगा हुआ है, देख सकते हैं। 20-30 का टेडी है, देख सकते हैं। और हम एक नया ट्रांसफॉर्मर लगाया। ठीक है, नया 2 एम्पीयर का है। तो चलिए लगाते, देख सकते हैं ये 12 0 का है, 12 20 ये 12। ठीक है, तो चलिए नया ट्रांसफॉर्मर लगा के देखते हैं कि क्या होता है। और देख सकते हैं इसका ऊपर लगा हुआ है, ये पुराना मॉडल लिखा है, इसमें ब्लूटूथ नहीं है। तो ये पेन ड्राइव से बजेगा। ठीक है, और ऑक्स से। देख सकते हैं ट्रांसफॉर्मर लगा लिया है, लेकिन इसमें हमिंग आ रहा है। तो हमें क्या करेंगे ना, मीटर में डीसी के रेंज में सेट करेंगे। तो ग्राउंड कर लेंगे। ठीक है, पीछे से भी दे सकते हैं, ये 8 ग्राउंड है, वरना है ये जो ट्रांसफॉर्मर का बीच का है वो भी ग्राउंड है। तो देख सकते हैं, देख सकते फ्रेंड्स। तो ये जो आईसी है, तो आप देख सकते हैं, ये जो आईसी है पिन नंबर देख सकते हैं। तो ये है इनपुट और ये ग्राउंड, और इसमें -15 से 20 वोल्ट आएगा। ये आउटपुट है स्पीकर का, और ये प्लस वोल्टेज आएगा 15 से 20 वोल्ट। ठीक है, तो चेक करेंगे। देख सकते हैं मीटर, देख सकते हैं मीटर का। तो हम देख सकते हैं माइनस लगाएगा, देख सकते हैं माइनस वोल्ट है। तो ये प्लस है 15 वोल्ट। तो इसमें आउटपुट में देख सकते वोल्टेज थोड़ा आ रहा है, तो इसलिए हमिंग हो रहा है। इसलिए बाकी में नहीं आ रहा है, तो या इसे ख़राब लगता है, तो ये चेंज करेगा। तो देख सकते फ्रेंड्स, हमने नया आइस लगा लिया है। देख सकते हैं ये पुराना आइस है। तो देख सकते हैं 20-30 का है, देख सकते हैं। तो चलिए, इसका वोल्टेज नहीं आ रहा है। ठीक है, आउटपुट में। चलिए टेस्ट करते हैं। तो देख सकते फ्रेंड्स, ऑन आ गया है, उसके बाद गया। आज ले इतना, मिलते नेक्स्ट वीडियो में।